दोस्तों पहली ट्रेन की हम बात करेंगे जो आपको मिलानी के लिए मिलने वाली है लखनऊ से। वो मिलेगी आपको डालीगंज जंक्शन से सुबह करीब करीब। ओके सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम ईश्वर सिन्हा और आप देख रहे हैं व्लॉगर स्पोर्ट्स यूट्यूब चैनल। बड़ी खबर निकल कर सामने आ चुकी है, सभी के बीच में एक बार फिर से हलचल मचा चुकी है। कल प्रिंट मीडिया की तरफ से खबर निकल कर आई जिसमें बोला गया कि लखनऊ से मैलानी जंक्शन के लिए मिलेंगी 3 ट्रेनों की सौगात शुरुआती दिनों में। ये मैं कह रहा हूँ, और उन शुरुआती दिनों में 3 ट्रेनों में एक ट्रेन मिलेगी आपको लखनऊ जंक्शन से और 2 ट्रेनें मिलेंगी आपको डालीगंज जंक्शन से। क्या है पूरी खबर डालते ही नजर आज की इस वीडियो में, तो प्लीज़ आज की इस वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए। और चैलेंज इस बात का, आज की इस वीडियो में पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाली है सबसे पहले आपके चैनल पर। थैंक यू सो मच। चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को बिना देरी करे हुए। दोस्तों काफ़ी दिनों से इंतजार है, लखीमपुर से मैलानी ट्रेन संचालन शुरू होने में भी बहुत वक्त लग रहा है और CRS हुए करीब करीब 2 महीने का समय बीत चुका है, तीसरा महीना चल रहा है। तो कुल मिलाकर कहने का तात्पर्य यह है कि लोगों में अब ज़्यादा ही उत्साह इस चीज़ को लेकर कि जल्द से जल्द ट्रेन संचालन शुरू हो और उनको ट्रेनों की सौगात दी जाए। हालांकि अभी कोई आधिकारिक घोषणा नहीं है कि ट्रेन संचालन कब शुरू होने वाला है लखीमपुर से मैलानी के बीच में, लेकिन दूसरी ही तरफ एक प्रिंट मीडिया की तरफ से खबर निकलकर सामने आ चुकी है। इसमें साफ तौर पर बोला गया है कि लखीमपुर से मैलानी कह दें या लखनऊ से मैलानी कह दें, 3 ट्रेनों की सौगात दी जाएगी रेलवे बोर्ड की तरफ से। हालांकि इस पर ही आपको बताना चाहूँगा, ये भी कोई आधिकारिक घोषणा नहीं है, ये प्रिंट मीडिया के हवाले से खबर निकलकर सामने आई है। ट्रेन देखिए, जो प्रिंट मीडिया ने खबर दी उसके मुताबिक पहली ट्रेन आपको लखनऊ जंक्शन से मिलेगी, दूसरी ट्रेन आपको डालीगंज जंक्शन से मिलेगी, तीसरी ट्रेन भी आपको डालीगंज जंक्शन से मिलेगी। अब तीनों ट्रेन की टाइमिंग क्या है, कहाँ पर कितने जब पहुँचेगी, वो साथ ही साथ रिटर्निंग, ये कुछ नहीं दिया हुआ है प्रिंट मीडिया के हवाले से खबर जो है उसमें। सिवाय इतना दिया हुआ है कि सीतापुर जंक्शन कब पहुँचेगी, मैलानी जंक्शन कब पहुँचेगी और लखनऊ जंक्शन से कब निकलेगी। लेकिन तो दोस्तों पहली ट्रेन की हम बात करेंगे जो आपको मैलानी के लिए मिलने वाली है लखनऊ से। वो मिलेगी आपको डालीगंज जंक्शन से सुबह करीब करीब 4 बजे। सुबह 4 बजे आपको ये ट्रेन मिलेगी, पहली ट्रेन मैलानी जंक्शन के लिए। और बता देना चाहूँगा पहले, ये जितनी 3 ट्रेनें जो चलाई जाएंगी सारी पैसेंजर ट्रेनें हैं। अब यहाँ पर सवाल सबसे बड़ा ये है कि पुणे एक्सप्रेस की जो बात की गई थी, इंटरसिटी की बात की गई थी, वो सब ट्रेनों की बात अब नहीं की जा रही है। क्या है पीछे का मसला वो नहीं जान सकते अभी हम, लेकिन खैर ये है कि शुरुआती दिनों में आपको 3 ये पैसेंजर ट्रेन की सौगात फिलहाल अभी मिल तो रही है कम से कम। तो पहली ट्रेन आपको मिलेगी सुबह 4 बजे डालीगंज जंक्शन से, जो कि प्रिंट मीडिया के हवाले से जो खबर है उसके मुताबिक 7 बजे के करीब करीब ये सीतापुर पहुंचेगी और सीतापुर पहुंचने के बाद ये डायरेक्टली 10 बजे मैलानी पहुंच जाएगी। अब यहाँ पर सवाल ये है कि ये लखीमपुर कितने बजे पहुंचेगा, मतलब लखीमपुर से अगर कोई किसी को मैलानी जाना है तो कितने अंदाजा ये पहुंच सकती है। तो मेरे ख्याल से ये लखीमपुर पहुँचे करीब करीब 8 साढ़े 8 बजे के करीब करीब ये लखीमपुर पहुँचेगी। तो कुल मिलाकर अगर हम बात कर लेते हैं तो ये ट्रेन आपको डालीगंज से मिलेगी सुबह 4 बजे, सीतापुर पहुँचेगी करीब करीब 7 बजे और लखीमपुर पहुँचेगी करीब करीब साढ़े 8 बजे के करीब। उसके बाद मैलानी ये 10 बजे पहुंचने का इसका समय दिया हुआ है। अब सेकंड ट्रेन की बात कर लेते हैं तो सेकंड ट्रेन आपको मिलेगी सुबह 6:45 पर। ये मिलेगी आपको लखनऊ जंक्शन से। ध्यान से समझिएगा, ये आपको जो मिलेगी, जो 6:45 पर जो ट्रेन निकलेगी मैलानी के लिए, वो मिलेगी आपको डालीगंज जंक्शन से ना होकर लखनऊ जंक्शन से। इसकी टाइमिंग अगर हम बात करें तो इसका टाइमिंग दिया हुआ है कि 6:45 बजे लखनऊ जंक्शन चलकर 9 बजे सीतापुर से निकलेगी और मेरे ख्याल से 10 सवा 10 तक ये लखीमपुर आ जाएगी। क्यों? क्योंकि पीछे गोमती नगर एक्सप्रेस आ ही रही है, तो जाहिर सी बात है आधे से 45 मिनट का तो अंतर आपको देना ही देना है। तो 10 बजे लखीमपुर पहुंचकर ये 12:45 तक मैलानी जंक्शन आपको पहुंचा देगी, हर बहुत आराम से पहुंचा देगी। चलिए इसकी बात हो गई। तीसरी ट्रेन जो रेलवे बोर्ड हमें देने वाला है, जो कि प्रिंट मीडिया की तरफ से खबर निकल कर आई, उसके मुताबिक सुबह 10 बजे ये भी ट्रेन आपको मिलेगी डालीगंज जंक्शन से। ये आपको सुबह 10 बजे डालीगंज जंक्शन से मिलेगी, थोड़ा कंफ्यूज मत होइएगा। जो हमारी 6:45 पर ट्रेन मिलने वाली है वो हमें मिलेगी लखनऊ जंक्शन से। बाकी जो सुबह 4 बजे ट्रेन मिलने वाली और 10 बजे ट्रेन मिलने वाली, ये दोनों ट्रेनें हमें मिलेंगी डालीगंज जंक्शन से। तो ये हो गई इसकी टाइमिंग, विच मीन्स डालीगंज से चलेगी 10 बजे, सीतापुर पहुँचेगी 1 बजे और लखीमपुर पहुँचेगी 2 से 2:30 के बीच में और मैलानी जंक्शन पहुँचेगी 4 से 4:30 के बीच में। तो ये थी बात। अब ये होगी तीनों ट्रेनों की बात। हालांकि आपको बताना चाहूँगा इसमें लखीमपुर का मैंने एक्स्ट्रा ऐड किया है, विच मीन्स सीतापुर की बात दी गई थी लेकिन मैंने लखीमपुर का एक्स्ट्रा ऐड किया, क्योंकि लखीमपुर देखिए मे भी आइडिया तो आप लगा ही सकते हो ना कि जब वीडियो वगैरह हम बना रहे हैं तो आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दे दें, यही मेरी कोशिश रहती है, इसलिए मैंने इसमें लखीमपुर भी ऐड कर दिया है। फ्रेंड्स एक बात और आपको बताना चाहूँगा, ये जो तीनों ट्रेनें चलने वाली हैं मैलानी तक, फिर से एक बार ये तीनों ट्रेनें होने वाली हैं पैसेंजर ना कि एक्सप्रेस। जो पुणे एक्सप्रेस की बात की गई थी, जो इंटरसिटी की बात की गई थी, अब उसकी कोई बात एट द प्रेजेंट टाइम निकल कर सामने नहीं आई है। जो बात निकल कर आई है वो इन 3 ट्रेनों पर निकल कर आई है कि यही 3 ट्रेनें हमें दी जा रही हैं। कहने का मतलब है मैलानी के लिए आपको सुबह ट्रेन जाने के लिए मिलेंगी
और मैलानी से वापसी अगर आप कर रहे हैं तो आपको शाम को ही ट्रेन मिलने वाली है, इसके मुताबिक सुबह नहीं मिलने वाली। मतलब सुबह कोई भी ट्रेन आपको मैलानी से नहीं मिलेगी लखनऊ आने के लिए शाम को मिलेंगी, जाने के लिए सुबह मिलेगी, ये हाल है। ठीक है, तो चलिए धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, सपोर्ट बना रखिए, थैंक्स फॉर वॉचिंग, सपोर्ट बना रखिए।